मैं हिमालय हूं। मैं सिर्फ पहाड़ नहीं हूं, मैं समय हूं, मैं स्मृति हूं। मैं वो सांस हूं जो हजारों साल से इस धरती को जिंदा रखे हुए है। जब धरती जवान थी, जब इंसान ने चलना भी नहीं सीखा था, तब मैंने अपने कंधों पर बादलों को टिकाया, नदियों को जन्म दिया, हवाओं को रास्ता दिखाया। मेरे जंगल मेरी धड़कन हैं, मेरे पक्षी मेरी आवाज, मेरे जानवर मेरी ताकत, और इंसान मेरा बच्चा है। मैंने किसी से भेदभाव नहीं किया, मैंने हर बच्चे को बराबर पाला। मैंने किसी से पूछा नहीं कि तुम किस धर्म के हो, किस भाषा के हो, किस देश के हो। मेरे लिए तुम सब सिर्फ जिंदगी थे। मैंने तुम्हें पानी दिया नदियों के रूप में, जो शहरों को जिंदा रखती है। मैंने तुम्हें जमीन दी जहां तुमने घर बनाए, खेत उगाए, सभ्यताएं खड़ी की। मैंने तुम्हें मौसम दिया ताकि गर्मी में राहत मिले और सर्दी में संतुलन बना रहे। मैंने तुम्हें चेताया भी, भूकंप के जरिए, भूस्खलन के जरिए, बर्फ के टूटने के जरिए। और शायद मेरी चेतावनियां तुम्हारे शोर में दब गईं। मेरे बच्चों में से एक धीरे धीरे बदलने लगा। उसने मुझे बाप नहीं माना, उसने मुझे संसाधन माना। उसने मेरे सीने में सुरंगें खोद दी, मेरी नसों को काट कर सड़कें बना दी, मेरे जंगलों को गिनती में बदल दिया। इतने पेड़, इतनी लकड़ी। उसने मेरी नदियों को बांधों में कैद कर दिया, मेरे पत्थरों को खनन में तोड़ दिया। वो कहता रहा कि यह विकास है, और मैं चुपचाप अपने जख्म सहता रहा, क्योंकि पिता अपने बच्चे की गलतियों को पहले माफ करता है। पर अब मैं कमजोर हो गया हूं। आज मेरे कंधे कांपते हैं, आज मेरी ढलानें खिसकती हैं, आज मेरी बर्फ रोती हुई टूटती है। जब मेरी गोद में बसे गांव एक रात में बह जाते हैं, तो क्या वो हादसा होता है? नहीं, वो मेरी चीख होती है। जब अचानक बादल फटता है, नदी पागल हो जाती है और सब कुछ बहा ले जाती है, तो क्या वो प्रकृति का गुस्सा है? नहीं, वो मेरी टूटती हुई सांस है। तुमने मेरे दूसरे बच्चों को मार डाला, मेरे जंगल काट डाले, तो पक्षी चुप हो गए। वो पक्षी जो मेरे गोद में आकर खेला करते थे, जो मेरे कंधों पर बैठकर चहचहाते थे, वो अब आते ही नहीं है। मेरे जानवरों को तुमने मार डाला, बाकियों का तुमने रास्ता छीन लिया, तो वो शहरों में आने लगे। मेरी नदियों को गंदा किया गया, तो जहर तुम्हारे शरीर में गया। पर तुमने कहा यह कीमत है। पर किस कीमत पर? मेरे एक बच्चे ने अपने फायदे के लिए मेरे सारे बच्चों को खतरे में डाल दिया। और आज मैं उस बोझ को उठाने में कमजोर पड़ रहा हूं। ध्यान से सुनो। अगर मैं टूटा तो सिर्फ पहाड़ नहीं टूटेंगे, नदियां सूखेंगी, मैदान रेगिस्तान बनेंगे और मौसम पागल हो जाएगा। तुम्हारे शहर मेरी दरारों की कीमत चुकाएंगे। मैं गिरूंगा तो सीमा रेखाएं बेकार हो जाएंगी, क्योंकि प्रकृति किसी देश को नहीं मानती। मैं अभी भी तुम्हारा पिता हूं। मैं नाराज हूं, पर शत्रु नहीं हूं। मेरे पास अब भी थोड़ी ताकत बची है। अगर तुम मेरे जंगल लौटाओ, मेरी नदियों को आजाद करो, मेरी चुप्पी को समझो, तो शायद मैं फिर से संभल सकूं। याद रखो, मैं हिमालय हूं। मैं गिरा तो इतिहास बदलेगा, और अगर तुम संभले तो भविष्य बचेगा। मैंने तुम्हें जन्म दिया है, अब तय तुम्हें करना है कि तुम मेरा भविष्य बनोगे या मेरी कब्र।
मैं हिमालय, और जो मैं अब कहने जा रहा हूं वो शिकायत नहीं, वो स्वीकारोक्ति है। मैंने सब कुछ सहा है। जब मेरे पहाड़ों को डायनामाइट से चीर दिया गया, मैं चुप रहा। जब मेरी चट्टानों में बिजली घरों के लिए लाखों टन कंक्रीट भरा गया, मैं चुप रहा। जब मेरी गोद में बसे छोटे छोटे गांवों से कहा गया कि हटो, ये प्रोजेक्ट राष्ट्र के लिए है, मैं चुप रहा, क्योंकि मुझे भरोसा था कि मेरा बच्चा इतना निर्दयी नहीं हो सकता कि अपने ही पिता की हड्डियां तोड़ दे। और सुरंगों ने मेरी नसें काट दी। तुम्हें लगता है सड़कें बन रही हैं, रेल पहुंच रही है, विकास आ रहा है, पर मुझे कैसा लगता है ये तुमने कभी पूछा ही नहीं। मेरे भीतर जो सुरंगें बनी, उन्होंने मेरी चट्टानों की प्राकृतिक पकड़ ढीली कर दी। मैं अंदर से खोखला हो गया। जब मैं कांपा तो तुमने कहा कि भूकंप अचानक आया, पर सच यह है कि मैं बहुत पहले से दर्द में था। जब मेरी गोद में बसा जोशी मठ धीरे धीरे धंसने लगा, तो वो कोई एक शहर नहीं था, वो मेरी चेतावनी थी। घर टूटे, दरारें पड़ी, लोग रोते रहे, और तुमने कहा कि भूगर्भीय कारण है। हाँ, भूगर्भीय ही थे, लेकिन वो भूगर्भ मैं ही हूं। एक रात मेरी आंखें भर आई, बादल फटा, नदी उफनी और सब कुछ बह गया। तुमने कहा कि प्राकृतिक आपदा है, और क्या तुम जानते हो कि उससे पहले तुमने मेरे कितने जंगल काटे थे? मेरे नदी किनारे कितनी अवैध वसावटें थीं। मैं रोया था उस दिन, और जब पहाड़ रोता है तो इंसान बह जाता है। मेरे माथे पर जमी हजारों साल पुरानी बर्फ अब पसीना बनकर बह रही है। ग्लेशियर पीछे हट रहे हैं, मेरी स्मृति पिघल रही है। जो नदियां हमेशा चलती थीं, आज मौसम की मोहताज हैं। आज बाढ़, कल सूखा। क्या यही संतुलन है? तुम्हें लगता है ये दूर की बात है। तुम सोचते हो पहाड़ टूटेंगे तो हमें क्या, पर याद रखो, मैं ही वो दीवार हूं जो गर्म हवाओं को रोकती है। मैं ही वो ठंडा हाथ हूं जो मैदानों को संतुलन देता है। अगर मैं कमजोर पड़ा तो दिल्ली, लखनऊ, पटना सब मेरी थकान महसूस करेंगे। मैं तुम्हें दोषी ठहराने नहीं आया, मैं अब भी तुम्हें सुधारने आया हूं। अभी भी वक्त है। अगर तुम हर नदी को बांध नहीं बनाओगे, हर पहाड़ को प्रोजेक्ट नहीं समझोगे, हर जंगल को जमीन का टुकड़ा नहीं मानोगे, तो शायद मैं फिर से खड़ा हो सकूं। मेरे बच्चे, विकास चाहिए पर विवेक के साथ, सपने चाहिए पर संतुलन के साथ, ताकत चाहिए पर जिम्मेदारी के साथ। वरना याद रखो, मैं गिरा तो तुम्हें सहारा देने वाला कोई नहीं बचेगा। मैं हिमालय हूं, मैंने जन्म दिया है, लेकिन मैं अमर नहीं हूं। अगर तुम नहीं रुके तो आने वाली पीढ़ियां मुझे तस्वीरों में देखेंगी और पूछेंगी कि बाबा, पहाड़ कहां गए? कहां गए पहाड़?